नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो ये वीडियो है ये होम रेमेडीज के ऊपर है, जो कि मैं कई दिनों से अपने बच्चों के ऊपर ट्राई कर रही हूँ और काफी ज्यादा फायदा हुआ है। क्योंकि अभी क्या है ना, सारे बच्चों को कोल्ड हो रहा है, सारे बच्चों को सर्दी जुकाम हो रहा है। तो क्या ऐसी होम रेमेडीज है जिसको करने से आपके बच्चे की जो सर्दी जुकाम है, खास करके जो कफ है, वो तुरंत ही जो है वो पिघल जाएगा और जो पॉटी के थ्रू वो निकल जाएगा। तो मैं इसमें से कुछ होम रेमेडीज आपके साथ शेयर करूंगी। ये घी की होम रेमेडीज रहेगी फ्रेंड्स। और घी जो है वो आपके घर का बना हुआ हो तो ज्यादा अच्छा रहेगा और इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं रहेंगे। मैं खुद अपने बच्चे के साथ ये चीज कर रही हूँ और मदर्स फ्रेंड का यही मोटिव होता है फ्रेंड्स, में हम आपके साथ वही चीज शेयर करें जो कि सही हो, जो कि खुद ट्राई करके रखा हो, वही चीज हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो कोई भी टेंशन वाली बात नहीं रहेगी, आप इसको बिल्कुल आंख बंद करके ट्राई कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी होम रेमेडीज होता है, अगर आप इसको अर्ली स्टेज पे स्टार्ट करोगे तो ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। काफी ज्यादा सर्दी जुकाम बढ़ जाने के बाद ये उतना असर नहीं करेगा, इसके साथ साथ आपको मेडिसिन भी देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके बच्चे का भी अर्ली स्टेज है, मतलब थोड़ा ही अभी खांसी स्टार्ट ही हुआ, तो आप ये होम रेमेडीज ट्राई करोगे, डेफिनेटली फायदेमंद होगा। तो चलिए देखते हैं कि कौन सी होम रेमेडीज है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले एक पैन चढ़ाना है गैस पर। आप कुछ भी ऐसा बर्तन ले सकते हो और इसमें 6 चम्मच घी डालना है। तो यहाँ पे मैं 6 चम्मच घी डाल रही हूँ। आप इसे थोड़ा कम ज़्यादा भी रख सकते हो और घी को जो है मेल्ट होने देना है। फ्लेम आप बिल्कुल कम रखिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए मेरा घी जो है वो मेल्ट हो गया है और इस टाइम पे इसमें थोड़ा सा कपूर डाल देना है। तो मेरे पास छोटा कपूर था तो मैंने 10-12 डाल दिए। आप देख लीजिए आपकी तरफ कैसा कपूर मिलता है, उसके अकॉर्डिंग आप डाल दीजिए। और कपूर को जो है वो भी इसको भी मेल्ट होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। जब कपूर मेल्ट हो जाएगा तो पैन को थोड़ा सा ऊपर उठा देना, थोड़ा लिफ्ट कर देना है गैस से थोड़ा ऊपर। और इस टाइम पे इतनी खूबसूरत सी, इतनी सुंदर खुशबू पूरे घर में फैल जाती है, ऐसा लगेगा कि पूरे घर में विक्स विक्स सा हो गया है, पूरे नाक वगैरह जो है वो खुल जाता है। तो इसको थोड़ा सा ऊपर उठा करके रखना है ताकि कपूर अच्छे से है वो मेल्ट हो जाए। उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है फ्रेंड्स। ये जो रेमेडी है ना, मतलब कमाल की है। इससे ना इतनी जल्दी कफ और कोल्ड में राहत मिलती है। आप डेफिनेटली इसको ट्राई करना। मेरे बच्चे को तो काफ़ी फ़ायदा हुआ था। तो जब ये ठंडा हो जाता है फ्रेंड्स तो इस तरह का हो जाता है, बिल्कुल विक्स की तरह हो जाता है। आपको लगेगा नहीं, बिल्कुल ये घर का बना हुआ विक्स। अब देखते हैं इसको लगाते कैसे फ्रेंड्स। इसको आप पाँव में लगा सकते हो, चेस्ट में लगा सकते हो और इसको नोज़ पे और हैंड पे मत लगाइएगा, बच्चा जो है थोड़ा इरिटेट हो सकता है। इसको पाँव पे अच्छे से लगा देना है, ज़्यादा आपको मसाज नहीं करना, बस हल्का हल्का इसको सब जगह लगा देना है। और लगाने के बाद इसको तुरंत सॉक्स पहना देना है फ्रेंड्स। अगर आप चेस्ट पे लगा रहे हो तो तुरंत इसको कवर कर देना है। अब देखते हैं सेकेंड जो रेमेडीज़ है। ये भी घी से ही बना हुआ है फ्रेंड्स, पर ये क्या है, इसको इंस्टेंट बनाना पड़ता है। वो जो था रेमेडी उसको था कि आप बना करके रख लो। अब इसमें करना क्या है, इसमें 1 चम्मच घी लेना है आपको। आप देख लीजिए आपके बच्चे में कितना क्वांटिटी लगेगा। मेरे 2 बच्चे हैं तो इसके लिए मुझे इतना सा घी तो लगेगा ही, एक टाइम के लिए मैं बना रही हूँ। और सेम इसको भी गर्म होने के लिए छोड़ देना है। जब ये गर्म हो जाएगा ना फ्रेंड्स, तब इसमें हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक बिल्कुल थोड़ा सा, बिल्कुल चुटकी मात्र का नमक जाएगा। ये मेरी एक छोटी स्पून है, इसका भी मैंने हाफ का भी हाफ लिया है और इसको इस तरह से डाल देना है। नमक डालने के बाद थोड़ी देर के लिए बस ऐसे पकड़ के रखना है ताकि नमक जो है वो मेल्ट हो जाए। उसके बाद गैस को बंद करना। और ट्रिक ये है, ध्यान से सुनिए, कि नमक को घी में नहीं डालना है, नमक को नीचे बैठे छोड़ देना है और इसको एक किसी बाउल में निकाल लेना है घी को। आप देख सकते हैं घी का कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, नमक पैन में ही रह गया है और घी जो है वो कटोरी में आ गया है। बस इसी घी को आपको बच्चे को लगाना है चेस्ट पे और ये तुरंत बनाना होता है, इसको बना के रखा नहीं जाता है फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आप बच्चे को लगाइए, तो बहुत बस फ़ायदा फ्रेंड्स, होगा। आपको बिल्कुल इसी तरीके से बच्चे को लगाना है। और जब बच्चे को आप घी लगा दोगे तो उसके बाद आपको बिल्कुल हवा का एक्सपोजर को नहीं देना है। जितना हो सके आप उसको ढक के रखिए, उस एरिया को। बच्चे को सॉक्स पहना दीजिए, बच्चे को कवर करके रखिए, तो ये ज्यादा फायदा करेगा। वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।